सुनील कुमार अभी बिल्कुल ठीक हो? हाँ जी बिल्कुल फर्स्ट अभी क्लास। कोई परेशानी नहीं है ना? नहीं कोई परेशानी नहीं है जी। संतुष्ट हो ना? हाँ जी बिल्कुल संतुष्ट। आ, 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 सुशीला जी अभी बिल्कुल ठीक हो? हाँ सर, अभी कोई परेशानी नहीं है ना? नहीं कोई परेशानी नहीं है। अभी अपना काम वगैरह करके अच्छे से कर लेते हो? यस सर।